अस्सलाम वालेकुम। आपके इस चैनल TGS द गेमिंग स्टोर पे वंस अगेन आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि हम हमेशा ही आपके लिए बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लेके आते रहे हैं। तो आज जो है वो आपको देने के लिए दो गुड न्यूज़ है हमारे पास। फ़र्स्ट गुड न्यूज़ तो ये है कि आज फिर पहले की तरह हस्बे रिवायत हम एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लाए हैं, जिसकी हम इंशाल्लाह डिटेल में अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे। और आपके लिए दूसरी गुड न्यूज़ ये है कि हमारे चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह एक गिव अवे जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और अगर आप इस गिव अवे में हिस्सा तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए फेसबुक का पेज का लिंक है, उस पर क्लिक करें, इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें और गिव अवे में शामिल हो जाएं। और आपको ये भी बताते चलें कि ये गिव अवेज़ इंशाल्लाह जो है वो अब मुसलसल आते रहेंगे। तो चलिए लेट्स ब्रेक द सीक्रेट। आपको बता दें कि ये आज जो है वो हम अनबॉक्सिंग जो आपके लिए लाए हैं वो है डार्क ब्लेडर X7 कूगर ब्रांड की जानिब से। तो ये है ये हमारे पास कूगर ब्रांड की जानिब से डार्क ब्लेडर X7, जो कि मिड टावर के अंदर मैक्सिमम साइज़ का केस है और इसके अंदर वर्टेक्स ARGB VK120 जो है वो प्री इंस्टॉल्ड है। तो चलिए बढ़ते हैं इसके कुछ हाईलाइटेड फ़ीचर्स की जानिब। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिस्टिंक्टिव ARGB मिड टावर केस लिखा गया है। इसमें डेजलिंग RGB लाइटनिंग इफेक्ट जो है वो उसको क्लेम किया गया है। इसके अंदर बहुत बड़ा टेम्पर्ड ग्लास लेफ़्ट साइड पैनल मौजूद है। इसमें वर्टिकल GPU माउंट की सपोर्ट भी मौजूद है, जो कि इस केसिंग को काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट बनाती है। और इसके साथ साथ इसमें टॉप नॉच गेमिंग हार्डवेयर जो है उसको भी ये सपोर्ट करती है। मीन के मैक्सिमम लेवल का जो मोस्ट एडवांस्ड हार्डवेयर है वो आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। इवन 400 mm जो लॉन्ग ग्राफिक कार्ड हैं वो भी इसके अंदर सपोर्टेड है। इसकी सुपीरियर कूलिंग जो है वो इसका बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट रखा गया है। तो बहुत अच्छी फ़ीचर्स के साथ ये जो कुछ हाईलाइटेड फ़ीचर्स थे, अब आपको डिटेल फ़ीचर के बारे में बताते हैं। यहाँ पे आपको बताते चलें कि इंटीग्रेटेड RGB सिस्टम है। इसके अंदर 5 वोल्ट ARGB मदरबोर्ड सिंक्रोनाइजेशन कैपेबल है। ये इसके अंदर मैसिव टेम्पर्ड ग्लास है, लेफ़्ट साइड पैनल है। नेक्स्ट के इसमें E-ATX मदरबोर्ड के लिए सपोर्ट है, जो कि इसका बहुत ज़बरदस्त। साथ साथ इसमें 360 mm लिक्विड कूलर के लिए स्पेस मौजूद है और लंबा ग्राफिक कार्ड जो है वो 400 mm तक लेंथ का ग्राफिक कार्ड इसमें इंस्टॉल हो सकता है। जैसे कि पहले बताया गया है कि इसमें वर्टिकल GPU माउंट सपोर्ट शामिल है और मोर ओवर इसमें दो जो है वो 3.5 इंच HDDs और 2.5 इंच SSDs जो हैं या 2.5 इंच SSDs जो है वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अप टू 400 mm जो है वो GPU माउंट के लिए स्पेस छोड़ी गई है। मीन 400 mm लेंथ का जो GPU है वो आप इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। ये हैं जी बहुत ज़बरदस्त किस्म के इसके हाईलाइटेड फ़ीचर्स और इसका रफ़ ओवरव्यू जो है वो केसिंग का एक रफ सा डिज़ाइन आप सामने डायग्राम में देख रहे होंगे। तो चलिए चलते हैं, इसको अनबॉक्स करते हैं और इसकी फ़र्दर डिटेल्स जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए जल्दी से केसिंग को खोलते हैं और इसको अनबॉक्स करके आपके सामने रखते हैं। तो ये है जी हमारे पास डार्क ब्लेडर X7 डिस्टिंक्टिव RGB मिड टावर केस। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, जैसे कि आप देख सकते हैं कि बिल्ड क्वालिटी और मटेरियल ने फौरी तौर पे अपना एक अलग ही इम्प्रेशन फ़ील करवाया। तो ये है जी कूगर की जानिब से डार्क ब्लेडर X7। इसको जल्दी से बाहर निकालते हैं और फिर मज़ीद आपको डिटेल में दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने केसिंग को जो है वो बॉक्स से बाहर निकाल लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी फ्रंट लुक, लेकिन अभी आप नहीं देख पा रहे होंगे क्योंकि पहले इसकी रस्म घूंघट उठाई अदा होगी। तो इसकी जैसे कि आपको बताया गया है कि घूंघट उठाई अदा करते हैं और वो करेंगे हम कुछ इस तरीके से। वाओ माशाल्लाह ज़बरदस्त, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही एस्थेटिक। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल यहाँ पे आपको बता दें कि ये कूगर की एक एम्बॉस्ड क्रोम स्ट्रिप के साथ यहाँ पे कूगर लिखा गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कूगर की एम्बॉस्ड क्रोम स्ट्रिप के अंदर कूगर की ब्रांडिंग और इस जानिब जो है ये आप RGB स्ट्रिप देख सकते हैं सामने। तो ये है इसकी फ्रंट साइड लुक, जो कि बहुत ही डिसेंट, एलिगेंट और मॉडर्न लुक लग रही है। और ये है इसका मैसिव टेम्पर्ड ग्लास पैनल, जो कि एंड टू एंड है, जिसका मतलब ये है कि इस एंड से लेके
इस एंड तक ये टोटली जो है वो ग्लॉस है और ग्लॉसी इफ़ेक्ट जो है वो वाज़े तौर पे आप सामने महसूस कर। यहाँ पे आप 360L कूलर के लिए ऊपर जो टॉप पे स्पेस देख सकते हैं, जो कि मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर के साथ है। और इस जानिब सामने जो है वो USB 2, USB 3, हेडफोन, ऑडियो जैक, एक और USB 3 और उसके साथ साथ ये पावर ऑन ऑफ बटन, रीसेट बटन और साथ जो है ये 2 LEDs भी आप वाज़े तौर पे देख सकते हैं। और इसके वेट के बारे में आपको बताते चलें कि इस केसिंग का वेट जो है वो काफ़ी, चूँकि ये मिड टावर के अंदर फुल साइज़ है तो इसका वेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, जो कि डेफिनेटली इसकी बिल्ड क्वालिटी को डिस्क्राइब करता है, जिसका मतलब ये है कि इसकी मेटल थिकनेस जो है वो काफ़ी। और यहाँ पे आप ये जो है वो 4 पॉड देख सकते हैं जो कि नॉन स्लिप रबर के साथ हैं। यहाँ पे आप वाज़े तौर पे इसके 4 पॉड देख सकते हैं। ये जो है वो पावर सप्लाई के लिए डस्ट प्लस एयर वेंटिलेशन के लिए फ़िल्टर मौजूद है। इस जानिब जो है ये हार्ड ड्राइव एरिया है जहाँ पे हार्ड ड्राइव इंस्टॉल होगी। तो ये है जी इसकी कुछ टॉप एंड बॉटम साइड से लुक। अब आपको इस केसिंग को साइड से दिखाते हैं और इसको ओपन करके दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या माहौल है। इससे पहले कि हम आगे की जानिब बढ़ें, इसको केसिंग को खोलें, आपको दिखा दें कि यहाँ पे एग्जॉस्ट फ़ैन जो है वो पहले से मौजूद है। ये जो है वो IO पैनल के लिए स्पेस है। यहाँ पे जो वर्टिकल GPU माउंट क्लेम किया गया था उसके लिए ये स्पेस प्रोवाइडेड है, आप वाज़े तौर पे देख सकते हैं। ये जो है वो डिफरेंट ग्राफिक कार्ड की पोर्ट्स के लिए, ये पावर सप्लाई एरिया और पावर सप्लाई के लिए आप देख सकते हैं कि सामने सॉलिड सपोर्ट जो हैं वो मौजूद हैं, जिसकी वजह से पावर सप्लाई अपने लेवल से थोड़ी सी ऊपर रहेगी, जिससे क्रॉस वेंटिलेशन जो है वो आसान हो जाएगी। तो ये है जी इसकी ओवरऑल बैक पैनल की लुक। अब चलते हैं और इसकी ग्लॉस साइड और सॉलिड मेटल साइड आपको दिखाते हैं और फिर अंदर से इसको। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पेंट क्वालिटी जो है वो बिल्ड क्वालिटी बहुत वाज़े तौर पे बहुत अच्छी जो है वो काफ़ी स्टैंडर्ड किस्म की फ़ील की जा रही है। और आपको ये भी बता दें कि इस सॉलिड मेटल शीट का जो वेट है वो काफ़ी अच्छा है, जिससे इसकी बिल्ड क्वालिटी रिफ़्लेक्ट हो रही है। तो ये है इसका टेम्पर्ड ग्लास पैनल जो कि मैसिव एज टू एज है और आप इसके साइज़ का अंदाज़ा कर पा रहे होंगे कि मिड टावर के अंदर ये मैक्सिमम साइज़ की केसिंग है। तो चलिए इसको खोलते हैं और अंदर का एनवायरनमेंट आपको दिखा। ग्लास की इंटरनल साइड और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सॉफ्ट किस्म की कुशनिंग जो है वो प्रोवाइड की गई है ताकि वाइब्रेशन जो है वो उसको रिड्यूस किया जा सके। और इसका फ्रेम जो है वो आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे कि ब्लैक जो है वो इसका फ्रेम है, अंदर जो है वो टेम्पर्ड ग्लास है और ये जो है वो सॉफ्ट कुशनिंग है इसकी। और ये जो सामने आप स्क्रू देख पा रहे हैं ये इनफैक्ट वर्टिकल GPU माउंट के लिए प्रोवाइडेड है। तो यहाँ पे GPU जो है वो उसको वर्टिकली माउंट किया जा सकता है। ये पावर सप्लाई एरिया है और ये PSU श्राउड है टोटल। और इसमें बेहतरीन केबल मैनेजमेंट के लिए सामने आप 3 होल देख पा रहे होंगे और 4 होल्स जो हैं यहाँ पे रेक्टेंगुलर वो यहाँ पे साइड पे छोड़े गए हैं और एक जो है वो होल यहाँ पे मौजूद है, जिससे बहुत ही एक ज़बरदस्त किस्म की केबल मैनेजमेंट जो है वो हो सकती है। इस जानिब आपको दिखा दें तो यहाँ पे आप सामने जो है वो ARGB फ़ैन देख सकते हैं विच वाज क्लेम्ड अर्लियर। और इस फ़ैन को पावर अप करने के लिए 2 तरीके हैं। एक जो है वो ARGB हेडर केबल्स हैं ये, और दूसरा जो है ये 4 पिन कनेक्टर है। ये जो एरिया है ये 2 SSDs लगाने के लिए बहुत ही वेल मैनर्ड तरीके से बड़ी ज़बरदस्त इसके अंदर स्पेस छोड़ी गई है। यहाँ पे आप प्री इंस्टॉल्ड ARGB हब देख सकते हैं जो कि इसकी कंट्रोलर हब है, जो कि पूरे इसके ARGB सिस्टम को सिंक्रोनाइजेशन को कंट्रोल करेगी। ये जो है ये कूगर की अपनी टाइज जो हैं वो इसके साथ केबल मैनेजमेंट के लिए मौजूद हैं। और उसके साथ साथ ये जो है वो वही डिफरेंट किस्म के ऑडियो हेडर, USB 3 केबल्स, USB 2 केबल्स और उसके साथ मदरबोर्ड के लिए डिफरेंट कनेक्टर्स जो हैं ये वो केबल सारी मौजूद हैं। ARGB हब को पावर अप करने के लिए सामने आप SATA पावर देख रहे हैं। और उसके साथ साथ हार्ड ड्राइव एरिया की जानिब चलते हैं तो यहाँ पे जहाँ पे आप हार्ड ड्राइव इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर हमें कुछ ऑलरेडी जो वर्टिकल GPU माउंट के लिए जो ऑपरेटर्स रिक्वायर्ड है वो आई थिंक सो इसके अंदर मौजूद। ये जो है ये एक हार्ड ड्राइव केज है जिसके अंदर आप हार्ड ड्राइव फिक्स करेंगे और ये इस तरह से लॉक हो जाएगा।
तो चलिए इसको आपको खोल के मौजूद है जी डार्क ब्लेडर X7 का कोई कन्फर्मेशन बुकलेट, जिसके अंदर इसकी तमाम टेक्निकल डिटेल और नेसेसरी इन्फॉर्मेशन जो है वो मौजूद होगी। और इस जानिब जो है वो हमें 2 ये स्ट्रिप्स मिलती हैं, आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे। और उसके साथ हमें ये कुछ केबल मैनेजमेंट के लिए साथ ये टाइज, और ये एक सिक्रू का सेट है जो कि जिसमें वर्टिकल GPU माउंट सपोर्ट करने के लिए जो सिक्रूज़ रिक्वायर्ड हैं वो भी इसके अंदर जो है वो प्रॉपरली मौजूद हैं। ईच एंड एवरी थिंग इज़ इन देयर, यू डोंट नीड टू गेट एनी थिंग फ्राम आउटसाइड। तो ये है जी हमारी आज की कूगर डार्क ब्लेडर X7। और अगर आप ये केसिंग बाई करना चाहते हैं तो आप इसको हमारी वेबसाइट thegamingstore.pk पे विज़िट करके ऑनलाइन इसका ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। एंड वी आर हैप्पी टू अनाउंस कि हम थ्रू आउट पाकिस्तान जो है कोई भी गेमिंग PC कंपोनेंट या गेमिंग PC बिल्ड जो है वो आपको डिलीवर करवा सकते हैं। और अगर आप इस तरह की मज़ीद अपकमिंग अनबॉक्सिंग्स एंड रिव्यूज़ जो कि इंशाल्लाह इस चैनल पे आते रहेंगे वो देखना चाहते हैं तो आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।